हेलो दोस्तों, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं लखनऊ की ख़ास चिकन बिरयानी। इसके लिए हमने ये सामान ले लिया है। 700 ग्राम हमने चिकन ले लिया है और 3 गट्ठी प्याज की ले ली है। एक बड़ी लहसुन की गट्ठी ले ली है। एक टुकड़ा अदरक का ले लिया है। 4-5 हरी मिर्च ले ली हैं। 4-5 छोटी इलायची ले ली है। 2 जावित्री के टुकड़े ले लिए हैं और एक छोटा टुकड़ा हमने जायफल का ले लिया है और 1 चम्मच काली मिर्च ले ली है। और ये हमने ले लिया है 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच पिसी मिर्च ले ली है और ये 700 ग्राम चिकन ले लिया है। एक प्याज की गट्ठी ले ली बघारने के लिए। इसके साथ हम ये 2 टुकड़े दालचीनी की भी डाल देंगे और 4 लौंगे और 3 छोटी इलायची ये बघारने में ले लेंगे हम। और ये हमने चावल ले लिए। 700 ग्राम चावल है हमारे। 700 ग्राम चिकन है और 700 ग्राम चावल है। ये बिरयानी के चावल है। आप अपनी पसंद से चाहे कोई से भी चावल ले सकते हैं, चाहे बासमती पकाएं चाहे किसी में कोई भी चावल आप ले सकते हैं। और ये हमने आधे चम्मच से भी थोड़ा कम फूड कलर ले लिया है हमने, ये बाद में डालेंगे। और ये 150 ग्राम तेल ले लिया है हमने। अब हम इन मसालों को पीसेंगे। ये सारे मसालों को हम पीस लेंगे। अब हम ये सब मसाले लेके पीस लेंगे। अदरक, लहसुन, जो प्याज हमने काट के रखी थी वो, और ये जो गरम मसाला लिया है ये, और हरी मिर्चें हमने पहले ही डाल दी थी इसमें। ये गरम मसाला भी, ये सब चीज़ें साथ ही में पीस लेंगे बिल्कुल बारीक। अब ये देखिए मसाला पीस के हमारा तैयार है। एकदम बारीक मसाला हमने पीस लिया है। अब हम गैस ऑन करते हैं। अब इसमें हम तेल डाल देंगे। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें प्याज डाल देंगे। साथ में छोटी इलायची और लौंग और दालचीनी ये भी डाल देंगे। और इसको हल्का गोल्डन कर लेंगे। इसको चलाते रहेंगे कि सब तरफ से एक जैसा कलर आ जाए प्याज का। तो प्याज गोल्डन हो गई है। अब हम इसमें चिकन डाल देंगे। इसको थोड़ा वाइट होने तक से भून लेंगे तो पानी जल जाएगा चिकन का। देखिए इसका पानी जल चुका है। अब हम इसमें नमक मिर्च डाल देंगे। इसको चला लेना। नमक मिर्च डालने के बाद जो हमने मसाला पीस के रखा था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे।
जो जार में मसाला लगा हुआ था इसमें आधा कप पानी डाल के ये भी हम इसी में डाल देंगे। बस हम इसको ठीक से चला लेंगे और इसको पकने देंगे अभी। इसको ढक के हम 5-7 मिनट तक के ऐसे ही तेज़ आंच पे पकने देंगे। बीच बीच में हम इसको एक आध दफ़ा चलाते रहेंगे तो गोश्त सब तरफ से एक जैसा गल जाए। इसको फिर से चला लेंगे। हम आँच को मीडियम कर देंगे, थोड़ा मीडियम करके पकाएंगे, गोश्त गल जाए। और जब तक चावल हम अपने धो के रख लेंगे। फिर तब तक गोश्त गलता है हमारा, तब तक कि हम चावल को धो के और भिगो देंगे। पहले हम धो लेंगे साफ़ करके, उसके बाद हम भिगोएंगे। नहीं तो हम भिगोने के बाद अगर धोएंगे तो सब चावल टूट जाएंगे। इसलिए पहले हम चावलों को साफ़ करके धो लेंगे, फिर 10-15 मिनट के लिए भिगो देंगे। अब देखिए हमारा गोश्त गल चुका है, ये देखिए। बिल्कुल गोश्त गल चुका है हमारा, अलग हो गया है हड्डी पे से। बस हमारी ये अपनी तैयार है, गोश्त भी गल गया है और मसाला भी भून गया है साथ में। अब हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर जो हमने लिया था वो थोड़ा सा इसमें डालेंगे तो इसका कलर अच्छा आ जाए चिकन का। ये हमने केवड़े में भिगो के रख लिया है, थोड़ा सा 2 चम्मच केवड़ा लेके फूड कलर में डाल दिया और इसमें हम 2 चम्मच कलर डाल देंगे। बाकी हम चावल में डालने के लिए रख लेंगे और इसको मिला लेंगे। ये देखिए फूड कलर डालने से कितना अच्छा कलर आ गया चिकन में। अब हमारी यखनी बन के तैयार है। अब हम इसको हटा देंगे, ये पक चुका है। अब हम चावल रखेंगे। ये चावल हमने धो के साफ करके आधा घंटा पहले भिगो दिए थे, ये हमने रख लिए और फुल आंच के ऊपर हम पकाएंगे। और हमने चावल में दुगना पानी लिया, जितने चावल है उसके दुगना हमने पानी ले लिया। अब हम इसमें ये तेज़ पत्ता डाल देंगे, ये पकने पे इसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है। तेज़ पत्ता डाल देंगे और 2 बड़े चम्मच हम नमक डाल देंगे इसमें क्योंकि उबालने के टाइम पे जब पानी हम बाद में पसाएंगे चावल तो ये नमक जो है उसके साथ में निकल जाएगा। अब हम इसको उबाल आने देंगे। चावल को हम 1-2 दफ़ा चला लेंगे और पानी का नमक चख के देख लेंगे। थोड़ा सा नमक तेज़ होना चाहिए इसमें पानी में, क्योंकि पानी तो सब अभी हम बहा देंगे, मतलब इसको पसाएंगे चावलों को तो ये पानी तो निकल ही जाएगा।
हल्का सा तेज़ होता है तो नमक फिर सही बैठता है चावल पे। देखिए चावल में उबाल आ चुका है। अब हम इसको छान लेंगे, सब पानी इसका निकाल देंगे। जब तक हम इस पे तवा रख देंगे चावल को दम लगाने के लिए, तब तक ये गर्म होगा। अभी देखिए हमने चावल सब छान लिए हैं, पानी इसका सारा निकाल दिया है। अब हम थोड़ी तेज़ आंच करके इसको रख देंगे चावल को इस पे। अब हम इसमें जो हमने यखनी अपनी तैयार की थी वो मसाला डालेंगे चावल में। लेयर इसमें लगा देंगे इस तरह से चावल के ऊपर। इस तरह से लगा के आँच हम अपनी फिर स्लो कर देंगे। थोड़े चावल और हम इसके ऊपर डाल देंगे, एक लेयर लगा के हम चावल और डाल देंगे इसके ऊपर। अब हम इस पे दूसरी लेयर लगाएंगे। चिकन और मसाला सब इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें सारे चावल डाल देंगे और जो तेज़ पत्ता हमने डाला था वो निकाल देंगे। ये एक लेयर ऊपर से लगा देंगे। अब ये ऊपर से जो हमने फूड कलर हमने क्योड़े में डाल के रखा है वो भी हम डाल देंगे। बस इसको ढक के इसी तरह से 10 मिनट स्लो आंच पे पका लेंगे और उस पर कोई भारी चीज़ रख देंगे। ये देखिए हमने बंद कर दिए गैस। अभी हम पत्थर हटा लेंगे इसमें से। देखिए पक के तैयार है बिरयानी में, चिकन बिरयानी। अब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए इसे धीरे धीरे चावल आप निकाल लीजिए, इसी तरह से रहेंगे ये। देखिए हमारी चिकन बिरयानी बन के तैयार है। ये लखनऊ की ख़ास चिकन बिरयानी है। आपको मेरी डिश पसंद आई हो तो आप मुझे लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।